दादा दादी एक कमरे में सो रहे थे। गोलू दूसरे कमरे में सो रहा था। तभी घर में चोर आ गया। चोर ने देखा सब लोग सो रहे हैं और चोरी करना शुरू कर दिया। थोड़ी देर बाद चोर को शक हुआ कि कोई जगा हुआ है। उसने जाके चेक किया। दादा दादी सो रहे थे। थोड़ी देर बाद चोर ने नोटिस किया कि गोलू की आंखें खुली हुई हैं, पर गोलू कुछ बोल नहीं रहा। चोर समझ गया कि गोलू छोटा बच्चा है, डर गया होगा, इसीलिए कुछ नहीं बोल रहा। गोलू टुकुर टुकुर देख रहा था पर कुछ बोल नहीं रहा था। चोर की भी हिम्मत बढ़ गई और चोरी करने लगा। गोलू चुपचाप सब कुछ देख रहा था। जैसे ही चोर चोरी करके जाने लगा, तभी गोलू जोर जोर से चिल्लाया।